दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मानसून का मौसम है, बारिश में वैसे ही सर्दी जुकाम खांसी गले में दर्द बुखार जैसी समस्याएं बहुत एक आम होती है। लेकिन ये कब आम होती है और कब नहीं होती है, इसका ख्याल कैसे रखें और इससे अच्छी सुरक्षा कैसे करें, उसके लिए आप ख्याल रखें कि 2 से 3 दिन तक अपना नॉर्मल अगर वायरल है तो उसके लिए आप ट्रीटमेंट लें। बट वो 2 दिन के बाद भी फीवर बना रहता है हाई ग्रेड, बॉडी पे रैशेस आ रहे हैं या आपको वोमिटिंग बहुत ज्यादा हो, आपको खाना नहीं खा रहा, बहुत ज्यादा थकान है, आपके जोड़ों में दर्द है या फिर आपको लूज मोशन हो रहे हैं, तो तुरंत आपको ट्रीटमेंट और जांचों की जरूरत होती है। कुछ ऐसा सिम्टम्स देखने को मिलता है तो तुरंत इलाज करवाएं और प्रॉपर ट्रीटमेंट लें। स्वास्थ्य संबंधी किसी भी तरह की परेशानी हो या कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।